हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल की सक्सेस। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, घर में होंगे और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। जिनका शाइको वो शाइको की प्रिपरेशन कर रहे होंगे और जिनका टाइपिंग टेस्ट है वो अपनी टाइपिंग में लगे होंगे। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर चेन्नई जोन का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है आफ्टर टाइपिंग के बाद वो कितने जा सकते हैं। तो आज मैं चेन्नई जोन का बात करने वाला हूँ कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है आफ्टर टाइपिंग लेवल 2 और 5 के। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। और एक बात और, जो लोग पहली बार मेरे चैनल पर हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और मैं आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आता हूँ। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आरआरबी चेन्नई, और यहाँ पे जो वैकेंसी है लेवल 6 का वो आप देख सकते हैं। टोटल 601 वैकेंसी है लेवल 6 में। लेवल 6 में आपके 601 वैकेंसी है। उसके बाद अगर मैं लेवल 5 की बात करूँ तो ये तो आपके गुड्स गार्ड तो आपको पता ही है, ये नॉन टाइपिंग पोस्ट है। और 9 पे जो है 6 पे जो है आपका मतलब कि कैटेगरी नंबर, और 3 और 6 जो है आपका वो तो नॉन टाइपिंग पोस्ट है, यानी कि 359 सीट्स जो ये है। और यहाँ पे गुड्स गार्ड में जो आपके 275 सीट्स हैं ये नॉन टाइपिंग पोस्ट है। बाकी टाइपिंग में आप यहाँ पे देख सकते हो फिर भी आपके पास 4 और 5 कैटेगरी वाला जो है 16, 270, 69, 26 और 225। तो कुल मिला के आपके पास 516 वैकेंसी जो है लेवल 5 में वो टाइपिंग पोस्ट के हैं 516। और नॉन टाइपिंग पोस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं भी आपको दूसरे कलर से दिखा देता हूँ। नॉन टाइपिंग आपके टाइपिंग पोस्ट हो गए 516 और नॉन टाइपिंग पोस्ट आपके हो गए 275 और 359, 275 और 359। यानी कि 654 वैकेंसी जो है वो नॉन टाइपिंग है। अब आगे बढ़ते हैं, लेवल 5 के जो कट ऑफ आए हैं वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ये लेवल 5 का कट ऑफ आप देख सकते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी का है ये, एससी कैटेगरी का 61.17647, एसटी कैटेगरी का ये है, ओबीसी कैटेगरी का ये और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का 64 है। तो चेन्नई जोन का कट ऑफ जो है यहाँ पे लो कट ऑफ रहा है, ये आपको पता ही है कि चेन्नई का कट ऑफ, लेकिन यहाँ पे जो कट ऑफ है वो इंक्रीज होंगे जब फाइनल मेरिट बनेगा। तो इसके बाद मैं अगर लेवल 5 की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल 5017 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और टाइपिंग के लिए। और सीट मैंने कितना बताया था आपको, टाइपिंग पोस्ट वाला जो सीट है यहाँ पे आप देख सकते हैं 516। तो 516 पोस्ट है जिसके लिए यहाँ पे 5017 बच्चे सेलेक्ट हुए। अब आप लोग बोल रहे हो कि सर ये 8 गुना से तो ज़्यादा है। तो आप लोग यहाँ पे जब एक्स सर्विस मैन OHPH को सब मिलाओगे ना, यहाँ पे आप एक चीज़ देख लो, ये एक्स सर्विस मैन है और इसमें भी ये सारे जो टाइपिंग वाले हैं, तो इनको जब ऐड करोगे और उससे मल्टीप्लाई करोगे 8 से तो अप्रॉक्स उतने ही आएंगे। तो मतलब 516 सीट है, उसके लिए जो यहाँ पे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं ये 5017 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। अब मैं लेवल 2 की बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हो अनरिजर्व, यहाँ पे तो बहुत ही लो कट ऑफ गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही लो कट ऑफ गया। ईडब्ल्यूएस का 56.33, ओबीसी का, एसटी का और एससी का आप देख सकते हो। और जो गैप देखने को मिल रहा होगा 9 नंबर्स 2 नंबर्स, इस तरह से एक अच्छा खासा गैप देखने को मिल रहा होगा बाकी जो उनके कट ऑफ के अकॉर्डिंग। और लेवल 2 में जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं वो 3029, जो लेवल 2 में जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं वो कितने हैं 3029। और लेवल 2 की वैकेंसी की मैं बात करूँ तो यहाँ फिर से आपको ऊपर आना पड़ेगा। और लेवल 2 की वैकेंसी में आप यहाँ पे देख सकते हो कि 567 और 13 और 310। तो यहाँ पे आपको और अच्छी खासी वैकेंसी देखने को मिल सकता है। थ्री 395 वैकेंसी आपको यहाँ पे भी देखने को मिल सकता है, और 395 वैकेंसी आपको यहाँ पे भी देखने को मिल सकता है ये लेवल 2 में। अब मैं आपकी बात करूँ कि टाइपिंग पोस्ट की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकते वो, अब सबसे पहले आप यहाँ पे डेटा लिख लो, लेवल 6, लेवल 5, उसके बाद लेवल 5 में एक 2 कैटेगरी, एक तो है आपके टाइपिंग और एक है नॉन टाइपिंग। ठीक, अब मैं आपको यहाँ फिर से दिखाता हूँ जो लेवल 6 में जो टोटल वैकेंसी हैं वो आपके हैं यहाँ पे 601। उसके बाद टाइपिंग पोस्ट की बात करूँ तो यहाँ पे मैंने डेटा लिखा भी था,
ये देख सकते हो आप यहाँ पे 516 और 654, तो यहाँ पे आपके हो जाएंगे 516 और यहाँ पे हो जाएंगे 654। तो आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि लेवल 5 का जो टाइपिंग वाला पोस्ट है, जो बच्चे इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे वो तो नहीं आएंगे, यानी कि 1255 बच्चे जो हैं वो तो नहीं आ रहे हैं इसमें लेवल 5 में जो टाइपिंग वाला पोस्ट है उसमें, क्योंकि जिनका लेवल 6 में स्टेशन मास्टर में हो जाएगा, जिनका नॉन टाइपिंग पोस्ट में हो जाएगा, वो तो लेंगे नहीं टाइपिंग वाले। और आप सभी को पता है कि जो जिनका मतलब टाइपिंग बहुत सारे स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट तो स्किप भी करेंगे, ये भी आपको पता है, और कुछ स्टूडेंट आपको ये भी पता है कि जो स्किप करेंगे उसके बाद बहुत सारे बच्चों को टाइपिंग आती नहीं, बहुत ज़्यादा बच्चे छट जाएंगे इसमें। तो जिनका स्कोर कट ऑफ के आसपास भी है, सबसे पहले तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग प्लीज़ टाइपिंग देने जाएँ, चाहे आप लेवल 2 में हो या लेवल 5 में हो, आपको टाइपिंग देना मस्ट है। और लेवल 2 वाले बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि लेवल 6, 5, 4, 3 सारे होने के बाद लेवल 2 का रिजल्ट आएगा, तो उसका कट ऑफ तो ऑलरेडी कम जाना ही जाना है। लेकिन पेपर भी थोड़ा इजी था तो बच्चों ने अच्छे खासे स्कोर कर रखे उसमें। अब मैं अगर एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूं, सबसे पहले मैं लेवल 5 के एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूं, तो यहाँ पे आपको ये अनरिजर्व कैटेगरी में आपको +7 to 8 मार्क्स आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। इंक्रीज जो है आपको यहाँ पे 7 to 8 मार्क्स को देखने को मिल सकता है। एसटी कैटेगरी की बात, इसमें आपको 8 to 10 मार्क्स का देखने को मिल सकता है। एसटी कैटेगरी की बात करूं तो इसमें आपको 7 to 8 मार्क्स का, एसटी कैटेगरी में 6 to 7 मार्क्स के, एसटी कैटेगरी का थोड़ा ज़्यादा जाएगा क्योंकि उसमें, और ओबीसी का भी सेम मैं रखूँगा 8 to 10, और ईडब्ल्यूएस का भी मैं 8 to 9, 7 to 9 मार्क्स। इतने अगर आपके आ रहे हैं कट ऑफ के अकॉर्डिंग, तो इतने पे आपके मेरिट बनने के अच्छे खासे चांसेस हैं। और इससे कम भी आ रहे हैं तो भी घबराने की बात नहीं, आप आराम से क्लियर कर लोगे। लेकिन हाँ, यहाँ पे मैं लेवल 2 में थोड़ा सा कट ऑफ इंक्रीज करूँगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत कम गए। यहाँ पे आपके अगर 10 से 12 मार्क्स हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस, एसटी कैटेगरी में 8 to 10 मार्क्स हैं, एसटी कैटेगरी में आपके 8 to 10 मार्क्स हैं, ओबीसी में 10 to 11 मार्क्स है, और ईडब्ल्यूएस में 9 to 10 मार्क्स हैं। अगर ईडब्ल्यूएस में 9 to 10 मार्क्स प्लस में हैं, जितने आपके कट ऑफ गए हैं, इससे प्लस में इतने मार्क्स आ रहे हैं, तो आप लोगों के सिलेक्शन के चांसेस हैं। अगर इससे कम भी है तो भी मैं फिर यही बोलूँगा कि आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आप लोग ज़रूर टाइपिंग देने के लिए जाएं। और एक बार मैं यहाँ पे रफ करके अगर आपको फ्री अच्छे से दिखा सकूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप ही बताओ कि जो लोग स्टेशन मास्टर में चले जाएंगे वो लेवल 5 में तो आएंगे नहीं। जो लेवल 5 में पहले वो गुड्स गार्ड और सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क में चले जाएंगे वो तो आएंगे नहीं टाइपिंग वाले में। और आप लोग जो टाइपिंग वाले हैं, जिन्होंने पहला प्रेफरेंस ही टाइपिंग दे रखा है, उनके लिए तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि पोस्ट प्रेफरेंस बहुत मैटर करने वाला है। अगर आपके 100 में 95 नंबर, 120 में 95 भी है, अगर फिर भी आपने पोस्ट जो है पहले नॉन टाइपिंग सेलेक्ट कर रखा है, और सॉरी टाइपिंग सेलेक्ट कर रखा है, और आप नॉन टाइपिंग पोस्ट चाहते हो तो वो आपको नहीं मिलेगा। बाकी आप लोग कौन से जोन का वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। विश यू ऑल द बेस्ट आप सभी को। जय हिंद।